नमस्कार। चैनल को फिर से आप लोगों को दिल से स्वागत करती हूँ। आज मैं हनी और गार्लिक को लेकर एक छोटा होम रेमेडी बताऊंगी। ये होम रेमेडी छोटा है, इजी भी है, पर बहुत ज़्यादा फायदा देगा क्योंकि कोविड की केसेस फिर से ज़्यादा बढ़ रहा है। हमको हमारे और हमारे परिवार के हेल्थ के बारे में भी अच्छे से सोचना चाहिए। ये जो छोटा सा घरेलू नुस्खा मैं बताऊंगी, ये हमारा इम्यूनिटी सिस्टम को तो स्ट्रांग रखेगा, फिर भी सर्दी जुकाम उसको भी दूर भगाएगा और उसके साथ भी हमारा हार्ट को भी हेल्दी रखेगा। पहले मैं ये लहसुन की स्टोरेज के बारे में आप लोगों को दिखा रही हूँ क्योंकि मैं इस तरह स्टोर करके रखती हूँ। सोचा ये आप लोगों को दिखा दूँ क्योंकि हम जब लहसुन को स्टोर करके रखेंगे तो ये छोटा सा होम रेमेडी को हम आसानी से बना सकते हैं। मैं 1 घंटे पहले लहसुन को इस तरह भिगो ली थी, उसके बाद अच्छे से छिलका निकल गया। इजी होता है इस तरह छिलका निकालने में। और हमको एक कॉटन कपड़े के ऊपर इस तरह फैला देना है और बीच में जब पानी अच्छे से सोख कर जाएगा कपड़ा, फिर से सूखा भाग को हम ले आएंगे और अच्छे से ड्राई कर लेंगे ताकि हम स्टोर करके जब रखेंगे ज़्यादा ख़राब नहीं होगा ये लहसुन। इसीलिए मैं ये क्लिप्स ली थी, आप लोगों को दिखा दूँ, इसीलिए मैंने शेयर कर ली। इसी तरह आप लोग अच्छे से ड्राई करके लहसुन की कलियां को एक कांच के बॉटल में स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। और ये जो स्टोरेज मैंने दिखाई क्योंकि पहले ज़माने में आयुर्वेदिक में भी हनी के साथ ये लहसुन को इस तरह कांच की बॉटल में 1 वीक तक फर्मेंटेशन के लिए रखा जाता था। उसके बाद यूज़ करने से सर्दी जुकाम ये सब दूर होता था, ऐसे आयुर्वेदिक में लिखा हुआ है और यूज़ किया जाता था। पर हम लोग ऐसे नहीं कर पाते हैं, इसीलिए मैं छोटा सा इंस्टेंट रेमेडी आप लोगों को दिखाऊंगी। मैं स्क्रीन पर लहसुन और ये जो हनी सेहत के कुछ लिखी हूँ हेल्थ बेनिफिट्स, आप लोग अच्छे से जान लेना और पढ़ लेना भी। आइए अभी ये छोटा सा हेल्पफुल होम रेमेडी को देख लेते हैं। एक लहसुन की कलियां मैंने यहाँ पे कांच की जो कटोरी है उसमें रखी हूँ। उसको थोड़ा सा मैंने इस तरह जो हम कद्दूकस करते हैं ऐसे कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो बारीक बारीक काट भी सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ा क्रश कर भी सकते हैं, पर मैं इस तरह थोड़ा कद्दूकस कर रही हूँ। ऐसे देखिए हो गया है। ये कद्दूकस होने के बाद आप एक लहसुन की कलियां मैंने ली थी, उसके साथ 1 बड़ा चम्मच मैंने हनी ऐड कर रही हूँ। इतना छोटा सा होम रेमेडी पर ज़्यादा फायदा देगा। अभी के सिचुएशन में आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये होम रेमेडी को। दोनों को अच्छी तरह से मिला के हमको 20-25 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। ये जो रेमेडी हमको सुबह ही बनाना है ताकि हम एम्प्टी स्टोमक में ये खा सके। ये इसीलिए मैंने बोल रही हूँ क्योंकि हम किचन में पहले आके उसको बना के 20-25 मिनट तक छोड़ देना है, उसके बाद हम उसको खाएंगे। इस तरह इजी ट्रिक है, बहुत फ़ायदा देगा और ये हमारे हार्ट को भी हेल्दी रखेगा। और आप चाहें तो एक और छोटा टिप्स मैं इसके साथ ऐड करूंगी और किसी वीडियो में अपलोड करूंगी, अभी बता रही हूँ। इसके साथ 2-4 बूंद आप अदरक का जूस भी ऐड कर सकते हैं, ये भी ज़्यादा फायदा देगा। बड़े लोगों के लिए ये तो ठीक होगा खाने के लिए, पर 10 साल से कम उम्र के बच्चों को थोड़ा कड़वा लग सकता है, इसलिए क्वांटिटी थोड़ा कम कर लेना। हमारे सर्दी जुकाम को दूर भगाने के लिए और हार्ट को हेल्दी रखने के लिए
ये छोटा सा होम रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छा सा हेल्पफुल होम रेमेडी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड स्टे सेफ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।